दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा ध्येय यही है कि फ़िलहाल अभी चूँकि सब कुछ बंद है, ना ऑफिस हम जा रहे हैं, ना ही न्यूज़पेपर वगैरह शायद नहीं आ रहा होगा, मेरे यहाँ तो नहीं आ रहा है, और ना ही कोई मतलब और मीडिया है। तो सारा कुछ जो इन्फॉर्मेशन है हमें मोबाइल से ही मिल रहा है या न्यूज़ चैनल से ही मिल रहा है। लेकिन कई बार मैं देख रहा हूँ जो कि दोस्तों सोशल मीडिया, मतलब अगर मैं बात करूँ टिकटॉक कर कुछ लोगों की, यूट्यूब में या और भी फेसबुक में ऐसी वीडियोस डाल रहे हैं, लोग पैनिक कर रहे हैं। मतलब कुछ लोगों ने तो ऐसी वीडियो डाल रखी है, 7-8 साल पहले कहीं प्लेन हाईजैक हुआ था, वहाँ की वीडियो उठा के कोरोना वायरस को बता के डाल दिया। अब बताइए क्या क्या कर रहे हैं। कुछ लोग डॉक्टर हुए बने पड़े हैं, लहसुन मिर्च अदरक से, गोबर से कोरोना वायरस दूर हुआ पड़ा है। मतलब वो WHO के वैज्ञानिक जो है वो पागल हैं। सॉरी। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि कम से कम सही इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिल रही है तो ठीक है, लेकिन अगर आप कुछ देख रहे हैं और आपको सही नहीं लग रहा है तो उसको एटलीस्ट शेयर ना करिए, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हो रही हैं इस सोशल मीडिया में फ़िलहाल वाले माहौल में कि आप कुछ भी शेयर कर रहे हैं, कुछ भी उठाया कहीं से भी चेप दिया। हमारे आधे यूट्यूबर तो बेचारे मतलब कोरोना वायरस की दवा खोजने में ही लगे हैं। और मेरी रिक्वेस्ट है कुछ बड़े यूट्यूबर से दोस्तों कि आप भी कुछ ऐसी वीडियोस बनाइए जो कि अगर आपको लगता है कि कोई इन्फॉर्मेशन मार्केट में गलत है तो उसको बताइए कि ये गलत है। अगर आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल पाई है तो चुप मत बैठिए। और इस समय अभी ट्रैवल की वीडियो, कार की वीडियो, बाइक की वीडियो डालने का कोई मतलब नहीं है दोस्तों। यहाँ जान पे बनाइए, यहाँ पे आप लोगों को मजाक सूझ रहा है। अब मैं जो वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूँ वो मैंने कहीं से पिक की है और इसका लाइसेंस, इसकी अप्रूवल मैंने कहीं कुछ नहीं ली है, बस कहीं से उठाया मैंने, यहाँ पे अपने कंटेंट में डाल रहा हूँ। उसके बाद मेरा यूट्यूब ब्लॉक हो जाए, बंद हो जाए, मुझे नहीं समझ में आता, मतलब मुझे नहीं पता है, और बंद हो जाए तब भी अगर 2-4 लोग से को भी अगर ये सही इन्फॉर्मेशन मैं दे पाऊँ तो कोई बात नहीं, मुझे कोई इसी बात का गम नहीं रहेगा। और फ़िलहाल दोस्तों ये वीडियो देखिए, अगर आपके काम आ सके तो बहुत बहुत आपका शुक्रिया करूँगा कि आप उसको शेयर भी कर दीजिएगा। और इससे खामखा जो पैनिक फैल रहा है कि कोई किसी को भी सर्दी जुकाम नॉर्मल है तो वो भी दौड़ रहा है डॉक्टर के यहाँ। एक गाज़ियाबाद के डॉक्टर हैं, मैं उनको पर्सनली नहीं जानता, लेकिन कुछ लोगों से सुना था उनके बारे में, और मुझे वीडियो भी मुझे किसी बड़े ख़ास दोस्त ने भेजी है जो कि डॉक्टर है। तो ये वीडियो पहले देखिए दोस्तों और खुद डिसाइड करिए। वो सब नहीं बताऊंगा जो आप सब जानते हैं व्हाट्सएप पे, इंटरनेट पे पढ़ के, बिल्कुल नहीं बताऊंगा। मैं वो बता रहा हूँ आप कैसे डिफरेंशिएट करो कि आपको कोरोना है या नहीं है। उसके बाद आप में से कोई अगर वो सिम्टम नहीं है तो उसको लगता है मुझे कोरोना नहीं है, वो फील वापस से घर जाए कुछ होता है। ठीक, खांसी, जुकाम, बलगम, बुखार, यही झगड़े हैं सबके। ठीक है, अगर आपको सूखी खांसी हो रही है, ड्राई कफ खांस रहे हो, ये केवल पॉल्यूशन कफ है, केवल प्रदूषण से हो रहा है। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आ रहा है, नाक बहरी है, ये आपको एलर्जिक कफ है। ठीक, यदि आपको नाक बहरी है, बलगम आ रहा है और आपको खांसी हो रही है, उसके साथ ऐसा अगर हो रहा है तो ये फ्लू या स्वाइन फ्लू कुछ भी हो सकता है, या नॉर्मल वायरल, जिससे करके भी वायरल हो गया आपको, ये वो भी हो सकता है, ये कोरोना नहीं हो सकता। पर अगर आपको बुखार, सूखी खांसी, तेज बुखार, सूखी खांसी और सांस फूलना, जोड़ों में दर्द, चलो जोड़ों में दर्द सब चीजों में हो सकता है। मेन डिफरेंशिएटिंग फीचर है कि अगर आपको खांसी के साथ बुखार है और खांसी सूखी और तेज बुखार है तो ही ये कोरोना हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो भी हो। तो उससे पैनिक करना बंद करिए। मोस्ट ऑफ द लोगों को उससे डर लगता है। अब आप मुझे बताओ, इतने लोग बैठे हो, आप में से कितने लोगों को तेज बुखार और सूखी खांसी है? बताइए कितना को। बलगम वाली खांसी, जुकाम बहुत लोगों को होगा, आप में से किसी को कोरोना नहीं है, फील करो चल रहा, मैं बता रहा हूँ, मेरा मत देखो। डरो नहीं कोरोना से, कोरोना ऐसे नॉर्मल वायरल है, किसी का कुछ नहीं बिगाड़ता। तो आपके और हमारी तरह नॉर्मल वायरल की तरह आता है, चला जाता है। बिगड़ता किसका है? जिसकी ओल्ड एज है, उसकी इम्यूनिटी पावर कम है, उसको डायबिटीज है, उसको शुगर है, वो कैंसर पेशेंट है, उसकी इम्यूनिटी कम है, एक छोटा सा वायरल उसके ऊपर हमला कर देता है। और दूसरा, ये सैनिटाइजर का झगड़ा बंद करिए। ठीक, कोई जरूरत नहीं सैनिटाइजर की, साबुन है, हाथ धो लीजिए अच्छे से। पहले के जमाने में तो राख से हाथ धोते थे, चलिए राख से मत धोइए, आप नॉर्मल साबुन पानी से हाथ धोइए, इसलिए फैलेगा कोरोना। दूसरी बात, एक बात और सीख के जाइए, जो लास्ट बात है, फिर मैं वापस आप लोगों को टाइम में वैसे शुरू करता हूँ। छींकना और खांसना कैसे, ये आज नहीं आगे तक के लिए। हम कैसे छींकते हैं? चलो हो गया, ठीक है, इनके ऊपर भी गिरा दी, इनके ऊपर भी गिरा दी। आज के बाद आप सब खांसेंगे या छींकेंगे तो ऐसे अपनी बाजू, क्योंकि इधर आप टच नहीं करते हैं बार बार। ठीक है, और शर्ट को आप बदला के चेंज करते रहिए। ठीक है,
करके दिखाइए सब कैसे खांसेंगे चीखेंगे। मंडल तो कोरोना से मत डरिए, उस समय में सब शांत हो जाएगा। रिलैक्स रहिए, अवेयर रहिए, कंफ्यूजन है आइए, घबराइए मत। ठीक है, थैंक यू सो मच। मैं भी चिंतित हूँ इस आज के माहौल में और लोगों के रिएक्शन से, लोगों के जो जवाब आ रहे हैं, जो इसको मतलब मज़े में ले रहे हैं लोग, तो अब वो कंडीशन नहीं रही कि अब इसको मज़े में लीजिए, इसको बहुत सीरियस लीजिए, क्योंकि जान है तो जहान है। ये सब जो दुनियादारी फैला रखी है हमने अपने चारों तरफ, वो कुछ नहीं है। आप ज़िंदा रहोगे तब सब कुछ है। और आगे भी अगर ये YouTube का प्लेटफॉर्म मेरा रहा दोस्तों, तो जो छोटी मोटी वीडियो है, चूँकि मैं घर पे ही हूँ और टाइम थोड़ा मिल पा रहा है मुझे, तो छोटी मोटी जो सही इन्फॉर्मेशन होगी, जैसे मास वास के बारे में छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन है, मैं आपसे शेयर करता रहूँगा। और आप लोग का सपोर्ट बना रहे, देखिएगा। अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो उसके लिए फिर से सॉरी। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आगे शेयर कर दिएगा, किसी और भाई का भला हो जाएगा। धन्यवाद। जय हिंद।